वेरी गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। एक छोटा सा केस देखते हैं। ये बच्चे का केस है। अभी देख रहे होंगे आप कि ये जो सीज़न चल रहा है ठंडी का, है ना। तो इस टाइम पे सर्दी खांसी फीवर बहुत ज़्यादा आ रहा है। तो ये जो पैथोलॉजिकल चीज़ें हैं, ये जो अल्टरेशन है, हमको इसको ज़्यादा नहीं समझना है। हमको ना उस टाइम पे पेशेंट की क्या सिचुएशन है वो समझना है, और इसी के थ्रू आपको समझ में आएगा कि उस पेशेंट का सिचुएशन कैसा है। ठीक है। तो देखिए, जैसे ये छोटा सा केस है, बच्चे को खांसी आ रही है, ज़बरदस्त खांसी आ रही है, डीप बार्किंग कफ है। वो इस फ्लोर में है तो थर्ड फ्लोर भी उसका सुनाई पड़ता है, इतना ज़ोर से खांस रहा है बच्चा। ठीक है, बहुत फ्रिक्वेंटली जैसे गन चलती है ना, इस तरीके खांस रहा है। तो अभी आपको ये वो कफिंग लाइक गन, ऐसा गन लाइक कफ ऐसा वाला रूब्रिक, तो वो फिजिकल पे है। ठीक है, आप समझिए। अब हमको समझना है इसको मेंटल स्टेट के ऊपर, इस सिचुएशन को मेंटल स्टेट के ऊपर समझनी है। ठीक है। तो अब देखो, बच्चा खांसे जा रहा है, खांसे जा रहा है, और बच्चा बोल नहीं रहा है, दिन रात खांस रहा है, मिनट में कम से कम 20 से 30 बार खांस दे रहा है, इतना ज़बरदस्त खांस रहा है, लेकिन बच्चा ये नहीं कह रहा है कि मेरे को खांसी आ रही है। ठीक है, कुछ नहीं कह रहा है, बस खांसी जा रहा है, वो अपना इंजॉय कर रहा है। ठीक है। तो जो वो करता रहता है वो कर रहा है, तो आपको ये प्ले डिजायर टू प्ले नहीं लेना है। ऑलरेडी खेल रहा है तो करना क्या है उसमें। ठीक है, या प्लेफुल है बच्चा, तो ऑलरेडी प्लेफुल था ही पहले भी। अभी क्या है, खांसी आ रही है। ठीक है, खांसता जा रहा है, खांसता जा रहा है। अब उसको कोई दवाई दे दो तो थोड़ी देर के लिए आराम मिल जाता है। ठीक है, जैसे कि कुछ गर्म पानी दे दो, थोड़ा आराम मिल जाएगा, या कुछ मेडिसिन दे दो तो आराम मिल जाएगा, और फिर थोड़ी देर बाद फिर खांसने लगता है। ये दो सिचुएशन हो गई। तीसरा, वो कुछ कह नहीं रहा है, और जब उससे पूछो कि क्या हो रहा है, तो वो ये बोलता है, ऐसा लगता है जैसे खांसता हूं ना तो उल्टी आ जाएगी, बस। ठीक है, उसने इतना ही बोला। जब पूछो तो बोल रहा है कि खांसता हूं तो ऐसा लग रहा है उल्टी आ जाएगी, और वो कुछ भी नहीं बोल रहा है कि मेरे को कितनी खांसी आ रही है, उसका क्या करना चाहिए। ठीक है। तो अभी इसको समझते हैं, इतनी सिचुएशन को समझते हैं और रूब्रिक बनाते हैं। ठीक है। तो जैसे बच्चे ने बोला कि मुझे खांसी आती तो ऐसा लग रहा है कि उल्टी आ जाएगी, है ना, वॉमिटिंग हो जाएगी, तो ये है रूब्रिक हमारे पास, डेल्यूजन इंजरी अबाउट टू रिसीव। मतलब मैं खांसता हूं तो ऐसा लग रहा है कि उल्टी होने वाली है। ठीक है। तो ऑलरेडी एक इंजरी चल रही है खांसी की, और वो इंजरी एक और रिसीव होने वाली है, मतलब होने ही वाली है उल्टी, ऐसा लगता है उसको। जैसे खांसता हूं तो ऐसा लग रहा है उल्टी हो जाएगी। दिस इज डेल्यूजन इंजरी अबाउट टू रिसीव। दूसरा, बच्चा कुछ कह नहीं रहा है। ठीक है, खांसी जा रहा है, खांसी जा रहा है, बस कुछ कह नहीं रहा है। दिस इज इंडिफरेंस कंप्लेंट डज नॉट। मतलब उसको खांसी कितनी आ रही है उसको फर्क ही नहीं पड़ रहा है। कंप्लेंट तो करना चाहिए ना, किसी को बताना चाहिए, नहीं बता रहा है। इंडिफरेंस कंप्लेंट डज नॉट। तीसरा रूब्रिक है हेल्ड बींग एमेलोरेट। थोड़ी देर उसके जो कांटेक्ट में, जो दवाइयाँ हैं उसके कांटेक्ट में, पानी है उसके कांटेक्ट में, किसी भी चीज़ के कांटेक्ट पे आने से उसकी खांसी बेटर हो जाती है। तो दिस इज हेल्ड बीइंग एमेलोरेट। स्ट्रामोनियम सिंगल रेमेडी। स्ट्रामोनियम दिया, स्ट्रामोनियम से एक बार में उसकी खांसी, पहले तो रात रात को खांस रहा था, खांसते खांसते मतलब सो भी नहीं पा रहा था, रेमेडी दिया, 10 मिनट बाद वो सो गया बच्चा, खांसी पूरा रात भर नहीं आई। नेक्स्ट मॉर्निंग थोड़ी बहुत आई, उसको फिर रेमेडी दिया, काफ़ी कुछ बेटर हो गया, धीरे धीरे वो करके बेटर हो गया। सो इस तरीके से आपको उस सिचुएशन को समझना है। ठीक है। तो ये जो सिचुएशन है ना, बहुत इंपॉर्टेंट होती है, इन सिचुएशन को आपको ध्यान रखना है। अभी थोड़ा सा स्ट्रामोनियम के बारे में समझते हैं। तो कई बार ना स्ट्रामोनियम, ये देखो आप, ये बच्चे के केसेस में कोई एंजाइटी, कोई फियर, कोई कुछ ऐसा नहीं है। ठीक है। अब स्ट्रामोनियम आप कभी भी यूज़ करते हैं, सिचुएशन कोई सी भी क्यों ना हो। अभी एक पेशेंट, चक्कर आ रहे हैं, उसको बीपी बढ़ा हुआ है। ठीक है, चक्कर आ रहे हैं, बीपी बढ़ा हुआ है। अब समझ में नहीं आ रहा है, पेशेंट क्या बोल रहा है, समझ में नहीं आ रहा है यार, मैं दवाई भी खा रहा हूँ, बीपी भी कंट्रोल नहीं हो रहा, और चक्कर भी आए आ रहे हैं, समझ में नहीं आ रहा है। ठीक है। तो ये एंजाइटी इन द डार्क, उसको एंजाइटी है कि ये हो क्या रहा है मेरे साथ, कुछ समझ में नहीं आ रहा, इवन दवाइयाँ ले रहा हूँ, मतलब कुछ तो गड़बड़ है जो मुझे समझ में नहीं आ रहा। ठीक है, तो एंजाइटी इन द डार्क। ठीक है, लाइट डिजायर, कहीं किसी बड़े डॉक्टर को दिखा देते हैं, लाइट डिजायर, कोई जांच करवा लेते हैं।
ठीक है, दिस इज लाइट डिजायर, एंजाइटी इन द डार्क, लाइट डिजायर, और एंजाइटी फियर विथ, कुछ गड़बड़ ना हो जाए कहीं, ठीक है। और एक बढ़िया सा रूपरेख है, जब वो पेशेंट बात करता है कि तुम्हारे पास कुछ है क्या, कोई दवाई है, ठीक है, तू दवाई देगा क्या इसकी। तो ये जो स्टाइल है पेशेंट की ना बात करने का, जैसे श्रीकिंग हेल्प फॉर, ठीक है, यहां से रेमेडी दिया, 10 मिनट में ही पेशेंट बोलता है काय की दवाई दी थी आपने, मैंने कहा क्यों, बोला मेरा तो सब ठीक हो गया, मतलब चक्कर भी गायब, उसका मन फ्रेश हो गया, जो चेस्ट में भारीपन लग रहा था वो भी बेटर हो गया, ठीक है। तो इतना सुपर फास्ट काम करती है, लेकिन हमको दवाई सही होना चाहिए। अभी यहीं पर देखो आप, एकोनाइट, एकोनाइट रेस्टलेसनेस, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस, रेस्टलेसनेस हो जाएगा, ठीक है, वो श्रीकिंग हेल्प फॉर्म में नहीं है, ठीक है। एकोनाइट वो बहुत ज़्यादा रेस्टलेसनेस होता है, ठीक है। एंजाइटी फियर विथ की एकोनाइट भी रेमेडी है। तो पहले हम थोड़ा सा स्ट्रामोनियम को समझते हैं। तो स्ट्रामोनियम आपको किसी भी शेड में आ सकता है, और एक पेशेंट तकलीफ भी है और वो नहीं बताएगा आपको तकलीफ है, कुछ गड़बड़ हो रहा है, तो वो ईगोटिज्म की भी रेमेडी है, ठीक है। उसका ईगो हाई होता है और वो अपने ईगो को सेटिस्फाइड करने के लिए अफेक्टेशन शो करता है, ठीक है, कि नहीं नहीं मुझे कुछ खास डर नहीं लगता, जबकि डरा हुआ तो है। मेरे पास एक पेशेंट आई, उसको मैंने शायद वो केस बताया है, इधर कहीं ट्यूमर था उसको, ठीक है। तो वो लेडी क्या बोलती है, पहले तो बड़ी शांति से बैठी रही, अब कुछ नहीं बोल रही, उसका बेटा बोल रहा है, तो मैंने उसकी तरफ देखा तो वो हंसने लगी। अभी समझो आप, थोड़ा सा जो स्माइल दिया, दिस स्माइल इज अफेक्टेशन, ठीक है, कि नहीं नहीं डॉक्टर साहब क्या मतलब, बेटा बोल रहा है कि डॉक्टर साहब इनको गांठ है ना, कल से ही कह रही हैं कि क्या पता क्या है ये गांठ, क्यों ठीक नहीं हो रही, क्या है ऐसा है, ठीक है, और इतने दिनों से बनी हुई है। अब मैंने जैसे लेडी को देखा और उन्हें हंस दिया धीरे से, तो दिस इज शोइंग कि नहीं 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 डॉक्टर साहब मुझे डर नहीं लगता, ठीक है, नहीं मैं इतना डरती नहीं हूँ, दिस इज अफेक्टेशन ऑफ स्ट्रामोनियम, जबकि डर होता है उसके अंदर, बहुत डर होता है, ठीक है। तो कई बार जब आप पूछेंगे क्या डर है, बोलो क्या डर है, काय की चिंता है आपको, ऐसा आप पूछेंगे पेशेंट से ना, काय की चिंता है, तो पेशेंट क्या बोलेगा, डॉक्टर साहब चिंता तो है ना, है ना, पहले मना करेगा। कुछ ऐसा नहीं कि हर बार आपको ऐसी पेशेंट मिलेगा, कई बार सीधा पैनिक में ही आते हैं कि क्या हो गया, ठीक है। तो उस बस कहीं कुछ हो ना जाए, क्या गांठ रिलेटेड कैंसर, ठीक है, गांठ मतलब कैंसर, तो पेशेंट को लगता है कि कहीं कैंसर ना हो जाए, तो वो बोलेगा नहीं कैंसर एग्जैक्टली, कि कहीं कैंसर ना हो जाए डॉक्टर साहब, है ना। तो वही जो बोलते हैं ना डॉक्टर साहब बड़ी कोई भी बीमारी हो जाती है इस तरीके का, और ये पेशेंट बोल के रुक जाता है। तो ये समझिए आप कि इसको स्ट्रामोनियम देने से उसकी गांठ वांठ ठीक हो गई थी। तो कहने का मतलब ये है कि स्ट्रामोनियम के मल्टीपल शेड्स आपको मिल सकते हैं, किसी भी शेड में वो रेमेडी आ सकती है, आपको जानने की ज़रूरत है स्ट्रामोनियम को। और रिजल्ट तो मत पूछिए, इतना ज़बरदस्त रिजल्ट आता है कि पेशेंट एक बार में ही ठीक हो जाता है। तो जैसे मैंने बताया कि इसमें ईगोटिज्म प्लस अफेक्टेशन रहता है, तो वो जो ईगो अरे कुछ ऐसा नहीं होता, तो दिस इज वो अपने ईगो को सेटिस्फाइड करने के लिए अपना अफेक्टेशन शो करता है, ठीक है। और इसके साथ में क्या होता है, स्ट्रेंजर प्रेजेंस ऑफ एग्रेवेशन, एंजाइटी इन द एंजाइटी प्रेजेंस ऑफ एग्रेवेशन, एंजाइटी स्ट्रेंजर्स प्रेजेंस ऑफ एग्रेवेशन, मतलब अभी देखिए स्ट्रेंजर्स, कोई भी चीज जो नई है पेशेंट के लिए, जो पहली बार उसके लाइफ में कुछ हो रहा है, और पहली बार उसकी लाइफ में कुछ हो रहा है, तो क्या बोले डॉक्टर साहब मेरे को ऐसा जीवन में कभी नहीं हुआ, डॉक्टर साहब ये क्या हो रहा है, इतने सालों से मुझे लेटरिन जा रहा हूँ, लेटरिन से कभी खून नहीं आया, अचानक देखा तो मेरी तो हालत खराब हो गई, ये क्या हो गया, दिस इज एस्टोनिश्ड, ये है स्ट्रेंजर्स उसके लिए, है ना, कि ये है क्या, खून कैसे आ गया। कई बार खांसते खांसते पेशेंट को पहली बार खून आ गया, अब डर जाता है वो पेशेंट कि ये क्या हो गया, अचानक से एस्टोनिश्ड हो जाता है, ठीक है। जो और स्ट्रेंजर्स को लेके वो डरा हुआ रहता है, और वही स्ट्रेंजर्स उसको एस्टोनिश कर देता है, और उसी से उसकी टेंशन डर बढ़ जाता है। तो एक टाइम पे ना वो डेंजर नो सेंस ऑफ डेंजर की रेमेडी भी है, ठीक है, उसको समझ में नहीं आता क्या चल रहा है, फ्रिबुलस है,
ठीक है। तो डेंजर, नो सेंस ऑफ डेंजर में क्यों रहता है कि देखो आप, बहुत बढ़िया रूब्रिक है हमारे पास, डिल्यूजन कम्युनिकेटिंग गॉड विथ, उसको ऐसा लगता है कि यार क्या मेरा तो भगवान से मेरा नाता है, ठीक है, भगवान, अब देखो मतलब एक हायर अथॉरिटी, ठीक है। अभी पेशेंट के लिए एक डॉक्टर भगवान होता है और एक कॉमन पीपल के लिए जो गॉड है तो वो है, ठीक है। तो इसको लगता है कि मेरा तो गॉड से डायरेक्ट कम्युनिकेशन है, तो इसलिए मेरा कम्युनिकेशन है कि डिल्यूजन प्योर ही इज, प्योर, ये शुद्ध है, ठीक है। जो शुद्ध आत्मा का भगवान ज़्यादा सहारा देता है ना, कि मैंने कभी कोई गुनाह किया नहीं, कभी मैंने कुछ कभी कोई गड़बड़ किया नहीं, तो अल्टीमेट तो मेरा गॉड, गॉड जैसे हम जानते हैं कि ईविल जो राक्षस लोग हैं, जो गंदे लोग हैं, बुरे लोग हैं, उसका भगवान बुरा करता है, जो अच्छे लोग हैं उनका भगवान भला करता है। तो स्ट्रमोनियम को ही डिलीजन प्योर ही इज, क्योंकि अब डिलीजन प्योर, इसलिए उसको लगता है कि मेरा भगवान से कनेक्शन है, और यही उसको ग्रेट बनाता है, यही एक टाइम के लिए वो ग्रेट रहता है, ठीक है, क्योंकि वो गॉड से कनेक्शन रहता है और यही उसका ईगो रहता है, ठीक है, कि मेरा तो भगवान से कनेक्शन, डिल्यूजन कम्युनिकेटिंग गॉड विथ। तो उसको ना सबसे बड़ा प्रॉब्लम है स्ट्रोमोनियम का स्ट्रेंजर्स, एंजाइटी, स्ट्रेंजर्स प्रेजेंस ऑफ एग्रावेशन, ठीक है, डिल्यूजन फेमिलियर थिंग्स सीम्स स्ट्रेंजर्स। डॉक्टर साहब हर बार मुझे खांसी आती थी, 2 दिन में 3 दिन में ठीक हो जाती थी, लेकिन ये किस तरीके की खांसी है जो अभी तक ये खांसी ठीक नहीं हो रही है, और ये कुछ अजीब सी खांसी है डॉक्टर साहब जो हर बार की खांसी से अलग है। तो डिल्यूजन फेमिलियर थिंग सीम्स स्ट्रेंज, ठीक है। अब जब ये डर की वजह से ना ऑकवर्ड, टेरिफाइंग, इतना ज़्यादा डर जाता है, और फिर जो भी आसपास उसके होते हैं उसको क्लिंग करने की कोशिश करता है, ठीक है। जैसे ये एस्टोनिश्ड होता है तो वो जो उसके लिए स्ट्रेंजर्स चीज़ें होती हैं वो इसको एस्टोनिश्ड कर देती हैं, और फिर ये क्लिंग करने की कोशिश करता है, ठीक है, कि कोई तो मेरे को बचा ले, ये हेल्पलेस फीलिंग तक चला जाता है। फिर ये डिलीरियम क्राइंग हेल्प फॉर, कोई तो बचा ले रे, डूबते को तिनके का सहारा, ऐसा है स्ट्रमोनियम, ठीक है। अब ये वही मैंने बताया कि इसका डिलीजन कम्युनिकेटिंग गॉड, तो रिलीजियस अफेक्शन टू मच ऑक्यूपाइड विथ रिलीजियन, ठीक है। इसका इतना ज़्यादा इसका रिलीजियस अफेक्शन रहता है कि उसको सीधा लगता है कि मेरा गॉड से कम्युनिकेशन है, और डिलीजन ग्रेट पर्सन भी है, इसलिए क्योंकि यार मेरा तो डायरेक्ट भगवान से नाता है, इसलिए मैं तो ग्रेट हूँ ही, और मेरा नाता इसलिए बन रहा है क्योंकि मैं प्योर हूँ। कई बार पेशेंट बोलता है आपको कि डॉक्टर साहब ना तो मैं गुटखा खाता, ना तो मैं बीड़ी पीता, ना तो शराब पीता, है ना, तो दिस इज प्योर, दिस इज प्योरिटी ऑफ स्ट्रामोनियम। तो इस तरीके से आपको स्ट्रामोनियम को देखने को मिलेगा। अब देखिए यहाँ पर ना थोड़ा सा वो भी डरा हुआ रहता है, ठीक है, लेकिन अफेक्टेशन दिखाता है, अफेक्टेशन शो करेगा, इतना ज़रा पैनिक नहीं दिखेगा आपको, ठीक है, कम केसेस में पैनिक मिलेगा। वहीं पर दूसरा एकोनाइट बहुत ज़्यादा पैनिक होता है, एंजाइटी फियर विथ, ठीक है, एंजाइटी ड्राइविंग फ्रॉम प्लेस टू प्लेस। लेकिन जैसे ही आपके पास एकोनाइट आएगा, अरे डॉक्टर साहब मेरे को क्या हो गया, ये देखिए क्या हो गया, है ना। अब जैसे आपने बोला अरे कुछ नहीं है, थोड़ा सा ये प्रॉब्लम है, तो दिस इज कोल्ड ड्रिंक एमेलोरेट, ऐसा उसको फील होता है कि आपने उसको ठंडा पानी पिला दिया और उससे रिलैक्स मिल गया, है ना। तो उसके लिए यही कोल्ड ड्रिंक एमेलोरेट होता है, जो एश्योरेंस जो आप देते हैं, ठीक है। तो एकोनाइट का पेशेंट एश्योरेंस आप देते रहिए, वो आपके पास टिका रहेगा, और ये पेशेंट परसिवरेंस में रहता है, ठीक है, लंबे टाइम तक चलता रहता है, कोई भी अपनी बीमारी को इलाज कराने के लिए वो परसिवर करता रहता है, कितने भी फेलुअर हो जाएं, 1 फेल 2 फेल 3 फेल, कई सारे डॉक्टर्स फेल हो जाएंगे, सालों साल इलाज कराता रहता है। तो इसका प्रॉब्लम कहाँ से शुरू होता है, एलमेंट फ्रॉम फ्राइट, डर जाता है, ठीक है। लेकिन इसके दिमाग में ना क्लैरिटी ऑफ माइंड बहुत ज़्यादा होती है कि डॉक्टर साहब मुझे ना उसकी वजह से ही पक्का है, उसकी वजह से ही हुआ है, ठीक है, ये प्रॉब्लम। तो वो अपनी प्रॉब्लम को लेकर क्लियर रहता है, जबकि वहां पे स्ट्रामोनियम क्या होता है ना, प्रॉब्लम को लेकर क्लियर नहीं रहता, वो ग्रोपिंग एज इफ इन द डार्क में रहता है, वो अंधेरे में तो है लेकिन टटोलता रहता है कि इसकी वजह से हुआ, कि इसकी वजह से हुआ, कि इसकी वजह से हुआ, उसको एग्जैक्टली क्लियर कट पता नहीं होता, ठीक है। तो ये कैरिड डिजायर टू बी कैरिड एंड कैरेसिंग, इसको ना एकोनाइट को कैरेसिंग, आप प्यार से लाड़ दुलार से बगैर नुकसान के आप मेरे को ठीक कर दो आप,
पर कई बार क्या होता है ना, इतनी ज़्यादा डर की वजह से ना इसको ना डेथ प्रेसेंटिमेंट, अब तो मेरा काम खत्म, मैं तो जाने वाला हूँ, डेथ प्रेसेंटिमेंट, ठीक है। और इसलिए ऐसा लगने लगता है कि अब डिल्यूजन डिसीज हैज़ इनक्योरेबल बीइंग ऑफ, अब वो डिसीज ठीक होने वाली नहीं है, ठीक है। अब कई बार पेशेंट बोलता है डिल्यूजन पार्ट डिफॉर्म पार्ट ऑफ, ये सब मैं एकोनाइट के बारे में बात कर रहा हूँ, तो उसको ऐसा लगता है कि मेरा कोई ऑर्गन में गड़बड़ी आ गई है, कोई ऑर्गन कुछ गड़बड़ हो गया, डिल्यूजन बॉडी पार्ट्स आर डिफॉर्म्ड, ठीक है। जैसे लीवर में सूजन हो गया है, लीवर पिचक गया है, या ठीक है मतलब हार्ट के वॉल्व गड़बड़ हो गए हैं, तो उसको ऐसा लगता है डिल्यूजन बॉडी पार्ट्स आर डिफॉर्म। बट सिंगल रेमेडी है, इसको डायरेक्टली ऐसे अप्लाई नहीं करना है, जब मिलता है तब आप एक चेन बना करके वो रूब्रिक को समझ सकते हैं और रेमेडी समझ सकते हैं, ठीक है। तो कई बार ना एंजाइटी कोल्ड ड्रिंक एमेलोरेट तो है, लेकिन कई बार उसको समझ में भी नहीं आता, समझाने से भी नहीं समझता है, तो इनकॉन्सोलेबल है ना, उसको आप कितना भी समझाओ नहीं समझता। फियर ऑफ डेथ बहुत ज़्यादा मार्क्ड होता है। डार्कनेस एग्रावेशन, जब वो अंधेरे में रहता है, जब उसको चीज़ें पता नहीं चलती, जैसे कि स्ट्रोमोनियम, ठीक है, तो वो बहुत ज़्यादा डर में रहता है। लेकिन जैसे ही आपने उसको दवाई दी और वो थोड़ा सेटल हो गया, ठीक है, जैसे माइग्रेन का एपिसोड है, माइग्रेन उसको पता नहीं है हेडेक क्यों हो रहा है, तो उस अभी पता नहीं है क्यों हो रहा है, इसलिए वो आपके पास आ जाएगा फटाक से कि क्यों हो रहा है, ठीक है। तो एंजाइटी ऑल्टरनेटिंग विथ इनडिफरेंस, दवाई दिया उसके बाद उसको सिर दर्द नहीं हो रहा, तो वो इनडिफरेंस में पड़ा भी रहता है, ठीक है। पैनिक है, फियरफुल है। सो इस तरीके से आपको एकोनाइट को देखने को मिलता है। कई बार ना पैनिक अटैक, ठीक है, पैनिक अटैक की बहुत अच्छी रेमेडी है एकोनाइट, ठीक है। तो जहाँ पर पेशेंट को ऐसा लगता है कि बस मैं तो गया, ठीक है, तो बहुत ज़्यादा एंजाइटी, फियर, रेस्टलेसनेस, ठीक है, ये सब कॉम्बिनेशन मिला के एकोनाइट बनाता है, ठीक है। जबकि एकोनाइट से स्ट्रोमोनियम डिफर हो जाता है, वहाँ वो खुद का ईगोटिज्म होता है, कम्युनिकेटिंग गॉड कम्युनिकेटिंग वाला है, अफेक्टेशन इज वेरी प्रोमिनेंट, ठीक है, इन स्ट्रोमोनियम, और वो एग्जैक्टली बोलेगा नहीं कि मेरे को क्या प्रॉब्लम हो रही है, मिलता जुलता रहेगा, बहुत ज़्यादा डरा हुआ रहता है एकोनाइट भी और स्ट्रोमोनियम भी। पर एंजाइटी डार्क और लाइट डिजायर, उसको लाइट भी चाहिए रहती है स्ट्रोमोनियम को। एकोनाइट को भी लाइट डिजायर होती है, बट एकोनाइट को लाइट डिजायर ना उसका जो एमलोरेशन है ना, कोल्ड ड्रिंक्स एमलोरेशन, जैसे ही आपने बोला उसको एकदम ऐसा लगे कि हाँ यार चलो मैं बच जाऊंगा, मैं ठीक हो जाऊंगा, इस तरीके से एकोनाइट बिहेव करेगा, इस तरीके से क्या नाम से आपका स्ट्रोमोनियम बिहेव करेगा। सो दिस इज लिटिल अबाउट एकोनाइट एंड स्ट्रोमोनियम। थैंक यू फॉर वॉचिंग, एंड जिसको इंटरेस्ट हो वो मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, वो क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग।